अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मतीउल्लाह काहिल। आप मतीउल्लाह काहिल के यूट्यूब चैनल को देख रहे हो। आज हम एक दूसरी बैक्टीरियल डिजीज़ के बारे में बात करेंगे। उस बैक्टीरियल डिजीज़ को हुफिंग कफ कहा जाता है। दूसरा नाम आमतौर पे उसे पर्टूसिस भी कहा जाता है। हुफिंग कफ यानी पर्टूसिस को उर्दू में क्या कहते हैं? इसका पॉजिटिव एजेंट कौन सा है? मज़ीद बरा, अगर किसी पेशेंट को पर्टूसिस हो तो उसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है, यानी उसका दौरानिया कितना हो सकता है? अगर किसी पेशेंट को पर्टूसिस है तो उसके साइन एंड सिम्टम्स क्या क्या होंगे? उस ऐसे पेशेंट की लैब इन्वेस्टिगेशन कौन कौन से करेंगे? मज़ीद ऐसे पेशेंट जिसको हुफिंग कफ हो, ऐसे पेशेंट की हमने ट्रीटमेंट कौन कौन सी करनी है, हमने उसे कौन कौन सी ड्रग्स देनी है और मज़ीद क्या प्रिवेंशन करनी है। तो आज हम बात करते हैं पर्टूसिस के बारे में। पर्टूसिस को आमतौर पे उर्दू में काली कांसी कहा जाता है। पर्टूसिस को हुफिंग कफ भी कहा जाता है। इसकी वजह कुछ ये है कि पर्टूसिस के अंदर जब इंसान कफिंग करता है तो हूफ की तरफ कफ करता है, यानी एक नॉइजी साउंड की तरह, जैसे किसी उल्लू या परिंदे जैसी आवाज़ निकालता है कफिंग के दौरान। तो पर्टूसिस को हम ऐसे डिफाइन करते हैं कि पर्टूसिस इज़ बैक्टीरियल इन्फेक्शियस डिजीज ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कैरेक्टराइज्ड बाय सीवियर अटैक्स ऑफ कफिंग। इसमें कफिंग का सीवियर अटैक हो जाता है और इंसान कांसता ही रहता है, और उसका जो खांसी होती है वो बिल्कुल नॉइजी होती है, बिल्कुल हुफिंग कफ की तरह होता है। अगर किसी पेशेंट को हुफिंग कफ है तो ऐसे पेशेंट की हम बात करते हैं कि ऐसे पेशेंट की पॉजिटिव एजेंट वो कौन सा है जिसकी वजह से पर्टूसिस होता है। उस पॉजिटिव एजेंट का नाम है ब्रोडिटेला पर्टूसिस। ब्रोडिटेला पर्टूसिस एक बैक्टीरिया है जो हुफिंग कफ यानी पर्टूसिस को ही काज करता है। अब हम बात करते हैं इंक्यूबेशन पीरियड की। इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है तकरीबन 7 से लेकर 14 दिन तक है। अगर किसी मरीज़ को काली कांसी यानी पर्टूसिस हो तो उसके साइन सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? हम ऐसे पेशेंट के साइन सिम्टम्स को 3 स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले प्री पैरोक्सिस्मल, सेकंड जो है पैरोक्सिस्मल स्टेज है, और थर्ड जो है वो कन्वल्सन स्टेज है। जो प्री पैरोक्सिस्मल स्टेज है, इस स्टेज में काली कांसी के पेशेंट को सबसे पहले कोल्ड, फीवर, एनोरेक्सिया, वॉमिटिंग और परसिस्टेंट कफिंग होगी। जो पैरोक्सिस्मल स्टेज है, ऐसे स्टेज में पेशेंट को जो कफिंग होगी वो मज़ीद सीवियर होता जाएगी, पेशेंट कन्वर्जन होगी, पेशेंट बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाएगा, और उसके अलावा पेशेंट साइनोसिस हो जाएगा, उसका फेस जो है रेड हो जाएगा, और ड्रॉपिंग ऑफ स्लेविया, पेशेंट का स्लेविया भी ड्रॉप होता रहेगा। ऐसे पेशेंट जिसको हुफिंग कफ हो उसका जो थर्ड स्टेज है साइन सिम्टम के लिहाज से, थर्ड स्टेज में को कन्वल्सन स्टेज कहा जाता है। कन्वल्सन स्टेज क्यों कहा जाता है? इस स्टेज में पेशेंट जो है रिकवर होता है इलनेस से, यानी रिकवरिंग फ्रॉम इलनेस इन दी कन्वल्सन स्टेज। वो कैसे कि पेशेंट की कफिंग जो है आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाती है, और पेशेंट जो है सिक्रेशन भी गिरना कम हो जाता है, और जो दौरानिया है दौरे का ये भी पीरियड भी उसका कम हो जाता है। मज़ीद ऐसे पेशेंट जिसको हुफिंग कफ हो वो स्टार्ट हंग्रेंस। ऐसे पेशेंट थर्ड स्टेज के अंदर जब रिकवर होता है तो उसे नीड होती है, उसे फीलिंग होती है फूड की, ताकि वो कुछ खाए। ऐसे मरीज़ की हम लैब इन्वेस्टिगेशन कौन कौन से करेंगे? लैब इन्वेस्टिगेशन हम मरीज़ की हम स्वेब कल्चर करेंगे। स्वेब कल्चर हम सोर थ्रोट से कर सकते हैं, हम लेरेंजियल से भी कर सकते हैं, यानी उसकी नोज़ में भी स्वाब से हम स्वाब स्टिक लगा के हम उसका कल्चर का पता लगा सकते हैं। ऐसे मरीज़ कि हम ट्रीटमेंट कौन कौन से करेंगे? हम बात करते हैं हुफिंग कफ की। सबसे पहले ऐसे मरीज़ जिसको हुफिंग कफ हो उसको हम एंटीबायोटिक देंगे। एंटीबायोटिक के अंदर उसे हम एजिथ्रोमाइसिन देंगे। जाहिर सी बात है पेशेंट को फीवर भी होता है, ऐसे मरीज़ को हम एंटीपायरेटिक भी देंगे। पेशेंट को हम सीडेटिव देंगे ताकि उसे आराम आ जाए। ऐसे पेशेंट जिनको हुफिंग कफ था थर्ड स्टेज के बाद उनको जो सेकंड स्टेज में उनको साइनोसिस हो जाता है, ऑक्सीजन की कमी होती है, तो हम उसको ऑक्सीजन थेरेपी देंगे। अगर थेरेपी की ज़रूरत हो ऑक्सीजन थेरेपी तब हम देंगे। इफ़ नेसेसरी ऑक्सीजन सो वी प्रोवाइड ऑक्सीजन। पेशेंट को हम आइसोलेट करेंगे। हम बात कर रहे थे पर्टूसिस की। अगर पेशेंट
कन्वर्जन में है यानी दौरे में है तो उसे हमें कौन कौन सी केयर करना चाहिए। पेशेंट को हमने कंफर्टेबल पोजीशन देना है। अवॉइड फ्रॉम एस्पायरेशन। एस्पायरेशन से मुराद है अगर पेशेंट ने कोई उल्टी की है या इसके मुंह में कोई सेक्रेशन आया है तो वो सेक्रेशन बजाय दोबारा ट्रिकिया में जाने के वो नीचे गिरना चाहिए। ट्रेकिया में जाने से पेशेंट की डेथ हो सकती है, इसलिए पेशेंट को हम ऐसी कंफर्टेबल पोजीशन देंगे वन साइडेड, ताकि उसको जो भी स्लेग या जो भी सिक्रेशन जो भी जाग हो वो नीचे गिरे, न कि दोबारा ट्रेकिया में चला जाए। ऐसे मरीज को हम बैलेंस डाइट देंगे, प्लेंटी ऑफ फ्लूइड देंगे, उसको हम ड्रिंक वाटर का इस्तेमाल ज़्यादा बताएंगे। पेशेंट को हम क्लीन द ईयर देंगे, यानी ऐसे हवादार जगह में उसको लिटाएंगे, उसको पेशेंट को सही वेंटिलेटेड करेंगे। पेशेंट को हम साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी देंगे और पेशेंट को मजीद हम प्रिवेंट करेंगे कि मजीद इससे ट्रांसमिशन ना हो। वो लोग जिनको ये दौरे नहीं पड़े, हुफिंग कफ नहीं हुआ, क्या उनको ये हो सकता है ये हुफिंग कफ हो सकती है? जी हाँ। अगर पेशेंट इम्यूनाइज नहीं है डीपीटी वैक्सीन से, डीपीटी यानी डिप्थीरिया, पर्टोसिस, टेटनस, ये 3 बैक्टीरियल डिजीज थी, इन सब की कंबाइंड वैक्सीन बनती है। इसमें पर्टोसिस जो है, डीपीटी जो है पर्टोसिस के लिए भी है। आज हमने पर्टोसिस के बारे में बात की। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह हमारा टेटनस और मजीद दूसरे बैक्टीरियल डिजीज के बारे में होगी। तो हम पेशेंट को डीपीटी के वैक्सीनेशन कराएंगे। और अगर किसी ने डीपीटी की वैक्सीन ली है, क्या उसे दोबारा हुफिंग कफ यानी पर्टोसिस का अटैक हो सकता है? जी हाँ, हो सकता है, लेकिन वो सीवियर नहीं होगा, क्योंकि जिन लोगों ने डीपीटी की वैक्सीन नहीं ली उनको ये डीपीटी जो है अगर वैक्सीन नहीं मिली तो उनके लिए बहुत ज़्यादा सीवियर हो सकता है, यहाँ तक कि पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। अगर किसी ने वैक्सीन ली है तो ऐसे पेशेंट अगर उनको दोबारा हुफिंग कफ हो जाता है तो आसानी से वो इस बीमारी से रिकवर हो सकते हैं। तो मैं फिर बताता चलूँ, आज का हमारा जो ये बैक्टीरियल डिजीज़ के बारे में वीडियो थी वो यहाँ तक थी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम एक नेक्स्ट बैक्टीरियल डिजीज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जिन लोगों ने हमारे गुज़श्ता वीडियोज़ नहीं देखी वायरल डिजीज़ के बारे में, तो आप मतीउल्लाह का खेल यूट्यूब चैनल को के नाम से सर्च करके उसमें आपको लिंक में मौजूद तमाम वीडियोज़ मौजूद है, आप वहाँ से तमाम इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हो जो हमने वायरल डिजीज़ के बारे में वीडियोज़ बनाई। तकरीबन हमने 8 वायरल डिजीज़ के बारे में वीडियो बनाई और अब हमारा सिलसिला है बैक्टीरियल डिजीज़, और इंशाल्लाह ये सिलसिला मज़ीद आगे चलता रहेगा। अगर आपको हमारी ये वीडियोज़ अच्छी लगती है और पसंद आती है तो प्लीज़ इसे शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना, ताकि हमारी वीडियो बनते ही आपके सर्च करने से पहले आप तक पहुंच जाए। इसलिए बेल आइकन को भी मस्ट प्रेस करना। थैंक यू। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।